अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए लस्सी लेके आई हूँ। ये लस्सी आपको बहुत पसंद आएगी। ये लस्सी इंशाल्लाह पुदीने के रस से मैं बनाऊंगी, जो गर्मियों के लिए पुदीना बहुत अच्छा होता है। इंशाल्लाह ये आपको बहुत पसंद आएगी। अभी मैं सामान बताने लगी हूँ, नोट करते जाएं। 1 किलो दही है, 1 किलो मिल्क, दूध 1 किलो चिकन, 2 से 1.5 चम्मच नमक, 1 कप पुदीना, जग, गिलास, तकरीबन 6 से 7 गिलास ये बनेंगे, और ठंडा पानी। और लस्सी बनाने के लिए मैंने हाथ से मैं इंशाल्लाह से लस्सी बनाऊंगी, मशीन का मैं यूज़ नहीं करूंगी। आप चाहें तो मशीन का इस्तेमाल कर लें, पर मैं अपने हाथ से इसको बनाऊंगी। इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी। देखें, ये 1 किलो दही है, इसको अच्छी तरह आपने फेंटना है। बहुत अच्छी तरह फेंटिएगा। चाहे तो आप ग्राइंड कर लें, पर मैं हाथ से बनाना पसंद करती हूँ। इसको अच्छी तरह ग्राइंड करें। देखिए, अब हमारी दही सही तरह हो गई है, लस्सी के लिए तैयार। अब मैं इसमें नमक मिलाऊंगी, तकरीबन 2.5 चम्मच। तकरीबन ये 6 गिलास बनेंगे, 6 से 7 गिलास बन जाएंगे, क्योंकि ये गाढ़ी बनती है। अब मैं इसमें मिल्क डालूंगी थोड़ा थोड़ा करके। इसको फिर अच्छी तरह आप करें। आपको ये वीडियो पसंद आए, सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट में लिखिएगा कि मैंने लस्सी कैसी बनाई है। बहुत ज़बरदस्त लस्सी बनती है। ये गाढ़ी होती है, मैं पहले बता रही हूँ, और ये बहुत मज़े की होती है। अब ये हमारी लस्सी तकरीबन तैयार होने वाली है। अब इसके अंदर पुदीने का रस मैंने डालना है। देखें कितनी ज़बरदस्त बन रही है। 1 कप मैंने आपको पुदीना लिखवाया है। अब मैं अपनी हाथ की मदद से इसको मैश करूंगी और इसका रस निकाल के लस्सी में इस्तेमाल करूंगी।
पुदीना ऐसे भी अच्छा बहुत होता है। इसको आप चटनी में इस्तेमाल किया करें, इसका केबा बना के पिया करें। हाजमे के लिए बहुत अच्छा होता है, मैदे के लिए बहुत अच्छा होता है। बस 1-2 मिनट में ये बारीक हो जाएगा। देखें ये बारीक हो गया है। अब मैं इसको इसी में पानी डालूंगी थोड़ा सा इसका रस निकालने के लिए। इसको अच्छी तरह मिक्स करें। देखें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए इसका रस निकला है। अब मैं इसको दही में देखें डालूंगी। इसको अच्छी तरह फिर मिक्स करें। बर्फ़ के क्यूब्स इसमें डालें और रमज़ान में इसको पिए, गर्मियों में इसे भी बना के पिए। ये हमारी लस्सी तैयार हो गई है। अब मैं इसको सर्व करके दिखाती हूँ। एक गिलास पानी, सिर्फ 1 गिलास में यूज़ करूँगी क्योंकि मैंने आगे एक आधा गिलास मैंने पुदीने के रस में इस्तेमाल किया है। ठीक है, अब मैं इसको सर्व करके आपको दिखाती हूँ। अब हमारी लस्सी ये वाली तैयार हो गई है। देखें लस्सी हमारी तैयार हो गई है। इसमें बर्फ़ के क्यूब्स डालें आप लोग और ये इस तरह सर्व करें। और पुदीना बहुत अच्छा होता है, रोज़ा खोलें और इंशाल्लाह ये आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आपको हमारी लस्सी पसंद आती है, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और वीडियो शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। शुक्रिया।